खम्मागणी किसान साथियों, मेरा नाम गमेर सिंह राणावत है और आप देख रहे हैं खेती किसानी यूट्यूब चैनल। किसान साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल से नहीं जुड़े हैं तो फ्री में सब्सक्राइब करें, साथ में ही घंटी का निशान जरूर दबाएं। किसान साथियों, आज अपन बात करने वाले हैं एक ट्रैक्टर माउंटेड चाप कटर मशीन के बारे में या फिर कुट्टी मशीन के बारे में। कुट्टी मशीन की जरूरत कहाँ पड़ती है आपको? कुट्टी मशीन की जरूरत वहाँ पड़ती है जहाँ पर आप जैसे अभी सीजन मक्का काट लिया है और ज्वार काट ली है और मक्का की छिलाई भी कर ली है और मक्का बेच भी दिया है आपने, लेकिन क्या हो रहा है कि जो मक्का के जो डंठल हैं, जो घास है, वो अब पशुओं के खाने में काफ़ी दिक्कत रहती है और वो घास बिगड़ जाती है। तो किसान चाहते हैं कि कुट्टी कर ले, और ये कुट्टी करने के लिए जो मशीन है वो आप घर के लिए तो यूज़ कर ही सकते हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा बिजनेस भी तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अपन कि इसमें ऐसा क्या क्या फीचर्स है और सभी कुट्टी मशीन से ये कैसे अलग बनती है। राम राम साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। राम राम साहब, मेरा नाम दिनेश जड़वा, खेरौदा निवासी, जिला उदयपुर। जो मैंने अभी ये चाप कटर खरीदा है लक्ष्य एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट खेरौदा से। अब इसमें ऐसा क्या खास दिखा है आपको? सर, इन्होंने बनाने वालों ने बहुत अच्छी मशीन बनाई है। अच्छा। इसमें ये जो गियर बक्सों के क्रॉस दिए वो बहुत हैवी ड्यूटी दिए, बहुत हैवी ड्यूटी, मतलब टूटने की कोई शिकायत ही नहीं है। अच्छा। जो इसका गियर बक्सा दिया है ये 3 स्पीड गियर बक्सा है। ये 3 स्पीड कैसे काम करता है? मतलब ये 3 स्पीड मतलब कभी कुट्टी छोटी बड़ी जल्दी निकालनी हो, धीरे निकालनी हो, वो इस हिसाब से। ये है 1 नंबर गियर, इधर लगेगा 2 नंबर गियर, इधर लगेगा 3 नंबर गियर। अच्छा, ये आगे से हाँ जी, ये इसको खोल के बढ़ाना पड़ेगा। ये उस चीज़ के लिए है, देखो नॉर्मल जो लोग घंटे पे चलाते हैं उनको नॉर्मल गियर रखते हैं, नॉर्मल गियर रखते हैं। और जो मतलब अपने ये समझ लो उधड़े मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट पे किसी काम को जल्दी खत्म करना हो, ट्रैक्टर वाले के फायदा है। जो मतलब अपने किसान जो ट्रैक्टर चला रहे हैं उनका फायदा है। जो ये 3 नंबर गियर में डाल दो, 1 घंटे का काम आधे घंटे में खींच लेगी मशीन। अच्छा, तो आप किस में रखते हैं? 2 नंबर पे? देखो घंटे पे चलाते हैं तब तो सिंपल रखते हैं, और किसी का डायरेक्ट अपने माना कि 1 घंटे का काम अपने को दिख रहा है, वो अपन ले लिया कि 1 घंटे के पैसे लूंगा मैं तेरे से, और ये 3 नंबर में लगा के कर ले। अच्छा, तो ये इसमें मतलब पट्टे वाला सिस्टम है? ये पट्टे वाला सिस्टम है। अच्छा, तो मतलब जो अपन ये देते हैं मक्का, हाँ, मक्का ज्वार, तो फंसता भी होगा? कोई दिक्कत? फंसता है, उसके लिए रिवर्स गियर है ना। अच्छा। ये तो हो गया फॉरवर्ड गियर, ये हो गया इधर बीच में न्यूट्रल, और पीछे खींच लो रिवर्स। अच्छा, रिवर्स में रिवर्स आ जाएगा, पुली वापस रिटर्न बाहर आ जाएगी। अच्छा, और वो जो फंस रहा है वो भी निकल जाएगा, बाहर निकल जाएगा। अच्छा। अब सारे किसान साथियों का एक सवाल रहता है कि जैसे कि कितने कटर का है और कितने कटर का होना जरूरी होता है? जी सर, इसमें है 4 कटर। अच्छा, 4 कटर है, और इसमें ऑप्शनल है सर जी। 3 कटर भी लगा सकते हैं अपन, 3 भी एडजस्ट कर सकते हैं और 2 भी एडजस्ट कर सकते हैं। अच्छा। कंपनी ने इसमें 4 दिए हैं। कैसे करते हैं? लाइव देख लेते हैं अपन। ये तो हो गया इसका हैवी ड्यूटी चेन। अच्छा, ठीक है। ये कटर हो गए, ये इसमें 4 कटर लगे हुए हैं। अच्छा, घूमेगा? ये घूमेगा सर जी। अच्छा, ये 4 कटर है। अब 3 कटर करने होते हैं, कैसे होते हैं? 3 कटर के लिए इसमें अलग से होल दे रखे हैं, ये देखो, ये वाला है। ये होल दे रखे हैं, तो ये कटर हट जाएगा, मतलब वो भी हट जाएगा, ये कटर यहाँ पे लग जाएगा, और वो ये अपनी जगह पे ही रहेगा, और वो उधर से उसकी जगह पकड़ लेगा वापस। ऐसे होल उधर भी है। अच्छा, 3 कटर हो जाएंगे। जी। तो रखने कितने चाहिए? 3 रखने चाहिए? देखो, या फिर 4? वो एरिया के हिसाब से। जो अपने राजस्थान में चलाते हैं, मतलब राजस्थान में उदयपुर, यहाँ ज्वार थोड़ी छोटी होती है, ज्वार मक्का छोटी होती है, तो इधर अपन 4 कटर चलाते हैं, कुट्टी बारीक होती है। जो बाड़मेर साइड है वो 3 कटर ही चलाते हैं। अच्छा, तो मतलब क्या फर्क पड़ता है? 3 कटर में ज्यादा बड़ी कटिंग का फर्क पड़ता है। कटिंग का फर्क पड़ता है। और जबाड़ी इसमें 11.5 इंची है। अच्छा, ये जबाड़ी इसे जबाड़ी 100-150 घंटा चलती है और जबाड़ी चेंज करनी पड़ती है। अच्छा। क्योंकि चेंज नहीं करते हैं तो वापस कुट्टी बड़ी आने लग जाती है। वो घिस के खत्म हो जाती है, तो कुट्टी बड़ी आने लग जाती है न। जबाड़ी और कटर एकदम कंप्लीट रखो, कुट्टी एकदम गट्टी अपने, ये समझ लो कि वो अपने वाटा नहीं आता है। हाँ। उसी तरह से बिल्कुल पशु आहार की तरफ। और इसमें डबल व्हील दिया हुआ है। हाँ, डबल व्हील है। एक व्हील तो ये हो गया, ये, और ये 30 इंची का व्हील हो गया। अच्छा। तो ये ट्रैक्टर पे लोड नहीं पड़ने देती है। अच्छा, कितना भी गाला दो ट्रैक्टर पे। कौन से ट्रैक्टर पे ये 30 HP ट्रैक्टर से कोई से भी ट्रैक्टर पे लगाओ, कोई से भी ट्रैक्टर, छोटा से छोटा 30 HP ट्रैक्टर। अच्छा,
उसके साथ में अब इसमें जैसे ये ब्लेड घिस जाती होगी। हाँ देखो, पहले तो इन होल में लगती है ब्लेड, नीचे होल है, ब्लेड आती है लगभग 20-25 घंटा चल के वापस घिस जाती है। तो ऊपर एक और कंपनी वालों ने होल दे रखी है, तो वापस इनमें से हटा के इनमें ले लो, बिल्कुल खत्म होने पर ब्लेड वापस चेंज कर लो। तो ये घिसने के बाद इसकी धार भी लगा सकते होंगे अपन? नहीं, घिसने के बाद हर घंटे 1.5 घंटे में धार लगानी पड़ती है। तो धार लगाने के लिए कहीं बाहर जाना पड़ेगा? नहीं, अपने साथ ट्रैक्टर ग्राइंडर। अच्छा, ट्रैक्टर ग्राइंडर ट्रैक्टर की बैटरी से लग जाते हैं। ये तो सर जी हो गया, मतलब कोई ब्लेड खुली हुई है अपने पास, यहाँ से यहाँ बेल्ट लग जाएगी और यहाँ से अपन धार दे सकते हैं। अच्छा, खोल के फिर अपन धार दे सकते हैं या फिर वो अपने हाथ से, या अपने वो ट्रैक्टर वाला ग्राइंडर होता है, आप जानते ही हो न, सभी किसान साथी जानते ही हैं, जो ट्रैक्टर की बैटरी से लग जाता है और अर्थिंग वहीं पे लग जाता है और वहां से धार दे सकते हैं। ये साथ में आ रहा है, ये साथ में कंपनी ने दिया हुआ है। अब यहाँ पर जो ये बेल्ट दिखाई दे रहे हैं, जैसे 3 बेल्ट हैं जी, और एक पुली बड़ी है और एक पुली छोटी है। तो बड़ी कब काम आती है और छोटी कब काम आती है? बताता हूँ सर जी इसका भी। ये है डबल पुल्ली। डबल पुल्ली ये होता है, ट्रैक्टर अपने 2 प्रकार के आरपीएम निकालने वाले होते हैं। एक तो होता है 540 आरपीएम के, जिसमें नीचे बड़ी और ऊपर छोटी, तो आरपीएम बराबर निकालता है। एक जो 21 जरी के ट्रैक्टर होते हैं, उनके आरपीएम होता है 750। उसमें क्या आरपीएम काट के चलाना पड़ता है, वरना ट्रैक्टर दब जाता है। अच्छा। तो नीचे छोटी पुली और ऊपर बड़ी पुली, तो ट्रैक्टर के आरपीएम वापस मशीन के सेट हो जाते हैं। अच्छा, ये सिस्टम है सर। अभी जैसे ये तो हो गया ब्लेड। जी जी। एक सिस्टम और दिखाई दे रहा है मेरे को जी, ये इसका क्या काम रहता है? जी, ये होता है कि ये जैसे ही ब्लेड कटिंग करती है तो माल को बाहर कैसे फेंके। तो ये जो लगे हुए हैं, ये देखो, ये 5 लगे हुए हैं। ये क्या होता है कि ये हवा का प्रेशर बना के कुट्टी को बाहर फेंक देते हैं। कुट्टी है उसको बाहर फेंकते हैं। सर जी, इसमें कुट्टी आउटपुट के 3 सिस्टम है। अच्छा, 3 सिस्टम हो गए। एक तो ये हो गया अपने को इस हैंडल, उस नट को खोल के इस हैंडल को ऊंचा तो को। एक ये तो हो गया डायरेक्ट ट्राली भरने के लिए। अच्छा, डायरेक्ट ट्राली में भर लो, लेबर की फालतू कोई झंझट मारी नहीं। एक तो ये हो गया। एक इसका जो नॉर्मल हो गया, जो रेगुलर मुंह हो गया। ये जो रेगुलर अपने चलता है, ये यहाँ से करीब फेंकता है 10 फीट दूरी पे। 10 फीट दूरी पे। ठीक है, जो बार बार लेबर को खींचने की भी जरूरत नहीं है। अच्छा, तीसरा हो गया ये तो उस टाइम काम आता है जिस टाइम ट्रैक्टर अपना, मतलब कहीं सगड़ी जगह है। अच्छा, कहीं बाड़े में सगड़ी जगह है, तो रेगुलर मुंह तो वो चल रहा है, लेकिन उधर गुंजाइश नहीं है अपने को फेंकने के लिए, तो उधर इस मुंह को खोल के अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अच्छा, क्योंकि नीचे पड़ता है, ज्यादा दूर भी नहीं जाता है, उस हिसाब से सेटिंग हो जाती है। अच्छा, इसको पीटो शाफ्ट बोलते हैं। पीटो शाफ्ट ये है 90 डिग्री एंगल की। ये 90 डिग्री, जिधर घुमाओ उधर घूम जाएगी। इसको ट्रैक्टर से खोलने की जरूरत ही नहीं है। आज कुट्टी में, अच्छा, कुट्टी मशीन साथ में है? ये कुट्टी की मशीन साथ में ही है, और किधर भी घुमाओ इसको खोलने की कोई झंझट ही नहीं है। अच्छा, झंझट ऐसे नहीं है। आज कुट्टी मशीन अपने, आज सीजन चालू हुई है, ट्रैक्टर के पीछे जोड़िए, इसको लगा लो। जब अपनी सीजन, माना कि बीच में खोलने का ट्रैक्टर से काम नहीं पड़ रहा है, तो अपनी सीजन खत्म हो उसके बाद इसको खोलो। बार बार यहाँ से आगे लेना है, खोलने की कोई जरूरत नहीं है। अच्छा, ये 90 डिग्री सारे में खोलना पड़ता है। थ्रेशर में भी खोलना वो 45 डिग्री एंगल की होती है। अच्छा। ये 90 डिग्री एंगल की, किधर भी घुमाओ घूम जाएगा। ठीक है। नहीं, ये इसको छोड़ने की घोड़ी हो गई। अच्छा, इसके पैर हो गए। हाँ, ट्रैक्टर को छोड़ के, हाँ, दोनों तरफ दिए हुए, ताकि देखो कुट्टी मशीन में वजन लंबाई कम होती है, एक ही होती है तो इधर उलट जाती है। दोनों तरफ दिए हुए, इसका बैलेंस बराबर रहता है। अच्छा, ये हो गया अपना टूल बॉक्स। अच्छा, साथ में टूल बॉक्स भी दे रहे हैं आप? दे रहे। इसमें अपने देखो कभी कभार चलाते हैं, अंदर पत्थर भी आ गया, तो जब दौड़ेगा कहाँ किसान, तो इसमें अपना सारा सिस्टम, ग्राइंडर हो गया। देखो घंटे 1.5 घंटे में देनी पड़ती है। हाँ। तीखे तो करनी ही पड़ते हैं। मशीन है तो जो भी इक्विपमेंट है वो साथ में रखने पड़ते हैं। जी। अब इसमें अंदर की क्या प्रक्रिया है इसकी? इसमें 4 रुले लगे हुए हैं। अच्छा, 4 रुले लगे हुए हैं, जो यहाँ से इसको पकड़ के ये बेल्ट चलेगी, यहाँ अपने पुली डाली तो यहाँ पकड़ते ही डायरेक्ट अगले रुले को दे देगी, तो पूरी दबा के चलेगी। ये हो गया अपना दाब सिस्टम। कुट्टी सही नहीं कर सकते हैं। कुट्टी सही नहीं आ रही है तो इसको हल्का दबा लो, तो स्प्रिंग प्रेशर देगी, तो कुट्टी एकदम क्लियर आएगी। अच्छा, ये मशीन आपने कितने में खरीदी है? सर जी, ये मशीन मैंने लक्ष्य एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट खेरोदा से ली है, उदयपुर जिला। ये मशीन मैंने 1,30,000 में ली है, जबकि इस पे 40,000 35,000 के 35 से 40 समझ लो आप, इतनी इस पे सब्सिडी है।
अच्छा, इसमें सब्सिडी भी है? गवर्नमेंट सब्सिडी। तो आपको सब्सिडी कैसे मिली इस पे? इस पे सब्सिडी देखो अभी मिली नहीं है, मैंने खरीदी अभी है। अच्छा, फाइल लगा दी है? फाइल लगा दी है। तो इस पे एक तो अपना इसका बिल ले लिया है, इसका 1,30,000 में देखो मैंने इसको जीएसटी बिल दिया? जीएसटी बिल 1,30,000 में इसको खरीदा है, और डीलर का सर्टिफिकेट ले लिया, ऑथराइज सर्टिफिकेट ले लिया, और टेस्टिंग रिपोर्ट ले ली। जिस इस मशीन की जो बीकानेर से ये टेस्टिंग हुई है वहाँ से इसकी टेस्टिंग रिपोर्ट ले ली, और अपने ऑनलाइन करवा दी, और कोटेशन ले लिया। बैंक अकाउंट नंबर वगैरह? बैंक अकाउंट नंबर देखो अपने लगेगा, ट्रैक्टर की आरसी, अपने जमीन की नकल, और अपना बैंक अकाउंट की डायरी के जो भी जिस अकाउंट में मतलब पैसा आएगा, पैसा देखो किसी और का अकाउंट तो लगा सकते नहीं है, जो जिस अकाउंट का लगाना था वो कर दिया, ऑनलाइन करवा दिया। देखो अभी सब्सिडी तो मार्च महीने में आएगी, लेकिन अपना जो 1,30,000 है वो अभी पे कर दिया है। तो स्टेट में अलग अलग सब्सिडी है या फिर वो सब जगह अपने अलग अलग हिसाब से होती है, अपने किसी पे 30%, किसी पे। अभी महाराष्ट्र में चल रही है लगभग 50%। अच्छा, 50%। अपने देख आप समझ लो कि 30%, 25% के समथिंग अपने सब्सिडी चल रही है। अच्छा, ये समझ लो 30,000 तो है ही है। अच्छा अच्छा, 31 में लिए तो 1 लाख में ही अपने को पड़ रही है। नहीं, इसको घंटे पे 800 रुपए घंटे चलाओ। अच्छा, 1 घंटे का 800 रुपए। ट्रैक्टर डीजल लेता है 2 लीटर। अच्छा, तो अभी डीजल समझ लो 80 रुपए लीटर, तो 160 रुपए का ही खर्चा आ रहा है ना। 160 रुपए में 800 रुपए न घंटे, दिन की 8 घंटा चला ली तो 6,400 रुपए बने। अच्छा, कैलकुलेशन बिठा रखी है आपने। डीजल समझ लो और 300 रुपए का ड्राइवर, तो भी कमाई तो अच्छी है। एक सीजन में फ्री हो जाती है, एक सीजन में मशीन फ्री है। चलाने वाला चाहिए, चलाने वाला और काम अच्छा होना चाहिए। मेंटेनेंस बराबर होना चाहिए। क्या मेंटेनेंस वगैरह आता है? मेंटेनेंस इसमें जब्बाड़ी और ब्लेड, जब्बाड़ी आती है इसकी 700 रुपए की, और ब्लेड का सेट आता है 230 रुपए का। वारंटी नहीं आती है इसकी? कोई वारंटी नहीं। देखो पत्थर आ गया टूट गया, उससे देखो कंपनी कितनी गारंटी लेगी ना। कंपनी इसमें सबसे बड़ी बात 10 लीटर इस गियर बक्से में ऑयल पड़ता है, जो कंपनी साथ में ऑयल दे रही है। अच्छा, फ्री में दे रही है? फ्री में दे रही है, वो खत्म होने के बाद। और साथ में एक पाने का सेट, एक हथौड़ी कंपनी साथ में दे रही है। तो ऑयल जो है वो खत्म कब होता है वापस? इसमें कोई खत्म नहीं होता है। माना कि कोई लीकेजिंग रह गई, कहीं से लीकेजिंग हो रहा है, आपने ध्यान नहीं दिया तो निकलता, वरना इसमें कोई भी ऑयल खराब नहीं होता है। चेंज करने की कोई चेंज करने की लाइफ टाइम कोई जरूरत ही नहीं है। अच्छा, चलिए, आपने काफी सारी जानकारी दी है किसान साथियों को, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। मैं भी सर आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ जी, आपने टाइम निकाला हमारे लिए। बिल्कुल, और अगर किसान साथियों को कोई भी हेल्प चाहिए तो आप जरूर हाजिर। सर मेरा नंबर दे दीजिए, आप मेरा नंबर दे दीजिए, मैं संतुष्ट कर दूंगा। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है सर जी। हो तो धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और मशीन खरीदने के लिए कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में है। लक्ष्य एग्रीकल्चर एम्प्लॉयमेंट और किसान साथी के नंबर भी हैं, आप उनसे भी बात कर सकते हैं, संतुष्टि पूरी ले सकते हैं कि क्या है और कैसे चला रहे हैं, सब कुछ आपकी सहायता करेंगे। वीडियो को कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में ही घंटी का निशान जरूर दबाना, क्योंकि आप ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय किसान, वंदे मातरम। एक इंट्रो